have seen for myself. In fact, last time I had a press conference, I had raised this issue that the manner in which coal is being mined in Meghalaya is destroying the environment and is not conducive to sustainable mining. With the detection of the second body inside the 350 feet deep illegal rat hole coal mine in Meghalaya, more than a month after the tragedy was struck, the families of the 15 trapped workers are already prepared for the worst. Where the authorities have failed miserably, making it a disastrous rescue operation, the real question is, was it the first time such disaster was allowed to happen, particularly in the Northeast? The truth is... Correct. Nahi lenge sana. How many channels are interested in showing these stories? It's on every news channel. Yes, but after the tragedy. For years people have been suffering. Remember 6 years ago? Tab bhi issues the. Just like this NRC. Dude, Sana apni story khud bhul gayi hai. You know my grandfather's brother? He lives in Assam. Poor man has fought the China war. Par unka naam NRC mein kahin nahi hai. Unka naam dalne ko kaho to paise maangte hain. Kyun? Because he's a Muslim. It's not about Hindu Muslim. She has definitely forgotten her own story. You know, I'm still living with Amit in the same house. Because ek single ladki, jo media line mein hai aur Muslim hai, usse koi Mumbai mein ghar nahi dega. I know situation is not simple. But it never was. Remember? Citizen Amendment Bill. Next story from Guwahati. Sana, ready? Nice story. Let's begin with a motivational quote. And today's quote is, the number one skill in life is not giving up. Ye aapka belief hai, aapka dream hai. Isliye haarna nahi. And now we are going to Kokrajhar, jo shayad is samay northeast ka sabse sensitive district hai. 8 mahine pehle yahan hue riots ne kareeb 80 logon ki jaan le li thi aur 4 lakh se zyada logon ko beghar kar diya tha. Kitna nuksan hua abhi hal hi hai hamara na rehne ka jagah na kheti bari na town ki upar praban kuch nahi hai. 1983 के नेली मैसेकर के बाद ये सबसे बड़ी दुर्घटना थी जिसका असर ना सिर्फ असम बल्कि पूरे देश में हुआ था। 48 का में हम क्या सर है अभी दोकिन पार कर सकता है वो लोग को उसी टाइम पर लेकिन किया नहीं इसमें बन गया अच्छा काम करने से कभी भी अफसोस नहीं करना उसके लिए दुख नहीं मानना अच्छा ही किया अभी हम क्या फल मिला है मुस्लिम को रक्षा करने के जाने के बावजूद अभी हमारा घर जलाया मुस्लिम ने वैसे इन बोडो लोगों की बातों से यही लगता है कि कोई नॉर्मल दंगे नहीं हुए थे बल्कि बैकलैश था बट व्हाई हाँ, the question important is what? Why is the backlash? There cannot be one reason for that. Sri Joy Prakash Joyswal, the State Home Minister of UPA government, he has said that 1.20 crores illegal Bangladeshis are there in the country. Out of that, 57 lakhs are there in the West Bengal and 50 lakhs are there in Assam. It is not our statement. ये झगड़ा बोडो मुस्लिम का है या बोडो बांग्लादेशी का? नहीं, बोडो और मुस्लिम का है. तो यहाँ से जो लोग भगाए गए हैं, वो तो बांग्लादेशी थे ना? बांग्लादेशी तो एक भी नहीं है. The Muslim population of districts like Kokrajhar, Dhubri, Bongaigaon, Barpeta, Nalbari have phenomenally increased. You are absolutely right. Muslim population has increased. Clearly, this phenomenal Muslim increase can't be for natural reasons. It has to be because of immigration. Yes, it is because of low literacy, illiteracy. You really mean that? Yes, because of illiteracy. So, why are you killing Muslims? बोडो लोग हम लोग को मार रहा है इसलिए उसको जो बोडो लैंड बीटीसी उसको खाली करना है पूरा मतलब पुलिस का ड्रेस में आता है आर्मी का ड्रेस में आता है हथियार लेके आता है ब्लैंक फायर करता है हम लोग का हाथ में कोई हथियार नहीं है कोई अस्त्र नहीं है द बांग्लादेशी इन्फिल्ट्रेटर्स दे क्रिएटेड लॉट ऑफ ट्रबल हियर एंड दे वांट टू टेक ओवर द पॉलिटिकल पावर एंड पीपल डोंट वांट दैट इट शुड बी द सेकंड कश्मीर ऑफ आवर कंट्री It is the order of the Guwahati High Court in Assam
the foreigners can enroll their name in the electoral, they become kingmaker. And if this phenomenon continues, the indigenous Hindus and Muslims will become second-class citizens in their own motherland. And foreigner will intrude upon the corridor of power. Government is keeping mum, sleeping. I have yet to see Bangladeshi. People are talking about it. I have never seen Bangladeshi. This is height, yaar. मतलब ये तो वही बात होगी कि आप शत्रुमुख बन जाओ, सरी जमीन में गाड़ लो। Don't they realize कि ये denial situation को कितना aggravate कर सकता है? अभी जो चल रहा है, राजनीति जो चल रहा है, जिसका दल उसका बल, मालूम है आप? Strangely हम सब चुप थे, शायद confused थे, पर एक बात तय थी, असम में जहां ये मामला इतनी conflict का था और NRC पर बहस तेज कर चुका था, rest of India में ये religious रूप धारण करने वाला था। बहस सुप्रीम कोर्ट में पहुंच चुकी थी। पर जयपुर, जहां से ये पूरा फसाद शुरू हुआ था, वहां पीस टॉक्स चल रहे थे। रायट्स के 8 महीने बाद भी। कोकराझार में हम जो घटना घटी उसके 1 महीने बाद गए। हमारा मन में ये था कैसे शुरू करेंगे, कहां शुरू करें? हम तो शांति सैनिक हैं, महात्मा गांधी के हम लोग हैं। हम जब मुसलमान शिविर में बोलते थे, वो बिल्कुल फुट फुट करके मुसलमान लोग, भाई बहने सब लोग रोते थे। हमारा भी दिल हिल गया था। बोरा लोग आता था मुस्लिम का पास, मुस्लिम लोग जाता था, रात दिन का कोई सवाल नहीं था। आजकल 20 जुलाई के बाद सवाल उठ जाता है कि रात हो गया, शाम हो गया, तुरंत जाना है, ये सामने बोरा बस्ती है, कुछ हो जाएगा। ये प्राउड का बात नहीं है, ये शेमफुल बात है। जुलाई 20 तारीख जे अलकट घटना हो गल, हे अलकट जले जले भागत पड़ी शांति की चर्चा करेगा, कभी डेवलपमेंट का करेगा, कभी क्या करेगा, कोई भी चर्चा करेगा 10 मिनट में झगड़ा शुरू हो जाएगा, वो स्पीकर को बोलने नहीं देगा, सभा के हमला कर देगा। तो पार्लियामेंट के लिए एक मैसेज है जयपुर का, भाई कोई भी मसला है तो शांति से चर्चा तो करो। हम लोग आज बोडोस के साथ रहने वाले हैं। आर यू वरिड? नो, जस्ट क्यूरियस कि वो लोग कैसे रिस्पॉन्ड करेंगे ये पूरे भारत जोड़ो यात्रा पर। I'm violated, discriminated for a long time, so I cannot support this Bharat Jodo program. कोई कोई आदमी शायद ही भारतवर्ष का कोई कोई आदमी बोलते हैं बिना शांति से डेवलपमेंट नहीं हो सकता है, और यही हमारा भारतवर्ष के गवर्नमेंट भी सरकार भी यही चाहते हैं। लेकिन मैं यही पूछना चाहता हूँ कि जहाँ डेवलपमेंट नहीं हुआ वहाँ कैसे शांति हो सकती? हम बहुत साल से पहले भारत जोड़ो के आंदोलन में है हम लोग बोल, लेकिन भारत की जो कानून जो व्यवस्था है जो राइट्स है जो फंडामेंटल राइट्स, वो फंडामेंटल राइट्स हमको अभी तक नहीं मिला। एक यूनिवर्सिटी है हमारा यहाँ बोर्डलैंड यूनिवर्सिटी है, ओनली 8 डिपार्टमेंट है इसमें, आज के जमाने में ओनली 8 डिपार्टमेंट को लेकर यूनिवर्सिटी चलता है। नॉट इसको नेग्लेक्टेड ऐसा अभी भी देखा जा रहा है। डेवलपमेंट होना तो चाहिए ही, लेकिन डेवलपमेंट से ही शांति आएगा वो नहीं है। यूनाइटेड स्टेट्स बहुत डेवलप, मैंने देखा क्या रोड्स बना है, क्या मकान बना है, क्या इलेक्ट्रिसिटी बहुत है। 20 साल का लड़का जाता है स्कूल के 6-6 साल के बच्चों को मार डालता है, 20 बच्चे 6 एडल्ट को मार दिया, तो डेवलपमेंट तो बहुत हुआ है, फिजिकल डेवलपमेंट। लेकिन जब तक ये उसको स्पिरिचुअल डेवलपमेंट कहिए, मॉरल डेवलपमेंट कहिए, कोई हो मनुष्य देखो विशाल दिल का नहीं होगा तो फिर डेवलपमेंट की बात भी शांति नहीं है। सही में यार, हमारी डेवलपमेंट की डेफिनेशन कितनी नैरो है। हजारों सालों के अपने स्पिरिचुअल डेवलपमेंट को तो हम भूल ही गए हैं। I think our future is still full of hope and promise. And I must say, Bodos काफी warm और hospitable थे। I agree. And not just Bodos,
हमने जितना भी नॉर्थ ईस्ट इंडिया देखा है सभी जगह हमें वार्म्थ और डायलॉग मिला है डिस्पाइट सो मच कॉन्फ्लिक्ट वी कांट इग्नोर दीज इंडिजिनियस वॉइसेस एंड इश्यूज एनीमोर आई एग्री वाओ सना एंड अमित एग्री एक्चुअली सबसे यूनिक स्टोरी तो ये है वो लग बात है कि हमारा आज का फ्यूचर कुछ गड़बड़ है मतलब मतलब यात्रा टीम के पास आज रात रुकने के लिए कोई अरेंजमेंट नहीं है कहाँ रहेंगे गुरुद्वारा और कहाँ हमारी जर्नी अभी खत्म नहीं हुई थी कुछ लोग जा रहे थे पर कुछ नए लोग जुड़ भी रहे थे दिस स्पेशल यात्रा हैज अराउज्ड अ सेंस ऑफ इंडियननेस इन मी एंड व्हिच वाज देयर बट इट सीम्ड टू बी फेडिंग स्टेइंग इन द सिटीज एंड स्टेइंग इन द केओस आई एम टेकिंग बैक हाउ टू लिव विद पीपल ऑफ डिफरेंट एज ग्रुप्स हाउ टू लिव विद पीपल ऑफ डिफरेंट कास्ट एंड क्रीड्स how to live together, how to live in minimum availability that you get, how to be together as one. यात्रा टीम अभी भी बहुत एक्साइटेड थी हालांकि किस्मत कई बार साथ नहीं देती थी कई बार लोगों से बिना मिले भी लौटना पड़ा पर टीम की कोशिश हमेशा यही रही कि ज्यादा से ज्यादा लोगों से मिला जाए खासकर बच्चों से इस उम्र में भी इन लोगों में कितना जोश है ना अरे ये च्यवनप्राश खाने वाले वेजिटेरियंस ऐसे ही होते हैं च्यवनप्राश यू नो गोरखालैंड की डिमांड्स भी वायलेंट होने की कगार पे ही थी बट टाइमली एफर्ट्स फ्रॉम ऑल क्वार्टर्स मेड श्योर दैट पीस वॉज रिस्टोर्ड एंड डॉक्टर शुभा राव हैज बीन इंस्ट्रूमेंटल इन इट एंड गेस व्हाट चंबल में भी इन्होंने 600 से ज्यादा डाकुओं से सरेंडर करवाया था चंबल के डाकू सीरियसली इसीलिए हर जगह लोग इन्हें इतनी रिस्पेक्ट देते हैं तो बैठे बैठे खेल खेले यहाँ तो कोई क्रिकेट तो नहीं खेल सकते तो खेल क्या है मैं बोलूंगा वहां दोनों हाथ जाएंगे हमारे रेडी सर देखिए सुंदर लग रहा है कौन सा स्पोर्ट्स खेलते हो वो बास्केटबॉल है ना हाँ कौन कौन से लोग नहीं खेलते हैं वो नहीं सकते हैं तो क्या फुटबॉल भी नहीं खेलते हैं फुटबॉल नहीं वो रेस रेस लोग खेलते हैं रेस लोग खेलते हो रेस खेलते हो तो तुम क्या तुम सबसे लास्ट आते हो Where Darjeeling is the more famous town, our stories waited for us in Kalimpong. The word Kalimpong, originally it comes from a Lepcha language known as Kalebong. It means the ridge where we play.
So from the name itself, you can understand that Lepchas were the aborigines of this place. Lepchas, the aboriginal tribe of Sikkim, are almost extinct. But their traditions and cultures are preserved by a Lepcha, Padmshri Sonam Shering. Let's meet him. ये मुकुट कितना अच्छा लग रहा है यार। उसका कोहम पो बोलता है। तो राष्ट्रीय पंक्ति है। ये तो उसको मुकुट न लाते हैं देवता लोग का राष्ट्रीय यही है। अचुने रंगे इतने नंद्रित तेनंग आतुमा आतुमा चुबी दम योंग फंकिंग टेकन सेना। सोनम शेरिंग एक प्रसिद्ध लोक कलाकार हैं और उनके म्यूजियम में हमें मिले लेपचा संस्कृति से जुड़े एक से एक अनूठे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स, जिनकी डिमांड विदेशों तक में है। खैर ये दोनों है इंडिया में, सारा संसार में। अमेरिका ये 26 लाख पैसा भर रहा है ना जापान, अमेरिका 40 लाख क्या दुकान है ये हम बोला ना हम फोटो नहीं सकता है ये फोटो लिया है ना क्या इसका वजन क्या इसका स्टैन कैसा है देखा देखा दो घंटे बाकी फिल्म के दोनों चला गया जापान तीन महीने में बना के लिया बस्तर में अंकल ये एक बार प्ले करके दिखाइए ना जाने से चार आए हरीने लग ये तो अपने आप में ही एक म्यूजियम है यार जंगल में आग लगी है पीटर फिकर मत करो मार्क आर्मी है ना नाई की कामना सद्भावना सद्भावना बोलो भारत माता की जय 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 Heaven, peace, कोई disturbance नहीं ऐसा लग रहा है जैसे सारे issues भूल गए हैं That's how life should be, isn't it? शायद I'm glad I joined this yatra I'm glad Gandhi invited you on this yatra And just when we were soaking ourselves in the tranquility of this heaven You are reminded of the issues plaguing Northeast India once again. The country doesn't know much about the Northeast. The only news that trickles down from the Northeast is bad news. Some bomb blast in Manipur or something like that and that only comes. So people have a very wrong impression about the Northeast but we know how vibrant the youth in the Northeast are. An MLA of Himachal Pradesh, he commented that the Gorkhas and Nagas, they love eating monkeys. I'm from Bangalore and we are also stereotyped. Yes. But the minute I start speaking, they say, oh, you're a Madrasi. It's only through sharing of information that this can be removed. There is not very good appreciation about Northeast in other parts of the country as well. So in that sense, this yatra actually was trying to build a bridge between Northeast and the rest of the participants who were from across the country. All the people who go from here, suppose from the Northeast region to these places, what the problem is they maintain their own community there. Yeah, the ghettoism. So the main challenge is how to integrate with the local people there. There comes the problem. The government itself can promote a policy of integrating youth through education system. Why can't we send 100 or 500 or 1,000 Sikkimese students to other part of the country for higher education? Let the government sponsor that. We try to form our perceptions from what's around us. We don't try to go beyond that. So that is our very age-old mentality and you cannot change it just by one or two travels or we need a lot of churning. As he said, okay, government support, all right. If government doesn't support, will you wait for them to support us? Let's start something. So this is one of the, I think this is a very small step in that direction.
गैंगटॉक नॉर्थ ईस्ट का आखिरी टाउन था जहां से हमारे गांधीज ने सॉइल कलेक्ट की थी, और इसका मतलब था कि हमारी जर्नी खत्म होने वाली थी। पर तभी वो हुआ जिसका हमें 40 दिनों से इंतजार था। लो जी भाई लो, जाते जाते बारिश भी हो ही गई। हाँ, पर ये ओले क्यों पड़ रहे हैं? सही में हम लोग वापस जा रहे हैं। कितना कुछ देखना तो बाकी रह गया, फिर भी कितना कुछ देखा और समझा है। जब शुरू किया था तो पता नहीं था कि यह कहानी कहां तक जाएगी। हाँ, पर चलते चलते हमें ना जाने कितनी कहानियां और मिल गईं। सिर्फ एक सवाल है, इसके आगे क्या? गांधी यार, आई रियली लाइक सना। एक छोटा सा डब्बा लेकर हम घूम रहे थे और हम जगह जगह से मिट्टी ले रहे थे। तब ये मिट्टी जगह जगह में जाकर इतनी सेक्रेड सॉइल बन जाएगी, वो हमें तभी पता चला जब हम पौधा रविंद्रनाथ टैगोर जी के वहाँ पर वो लगाए पौधा। She also likes you. Seriously? अब किसी लड़की से इतना अग्री करेगा तो लाइक तो करेगी ना। वैसे पता है ना कि ये नई जर्नी आसान नहीं होने वाली। डिफरेंट बिलीव्स हैं तुम दोनों के, तुम्हारी फैमिलीज के, रिलीजन के, हमेशा अग्री तो नहीं कर पाओगे। तब यार यही तो ब्यूटी है हमारे देश की, अग्री नहीं करते फिर भी साथ में हैं। कैसे? गांधी जी का मंत्र, बात करेंगे ना। बोल रहे थे बात करेंगे, पर अभी तो एक दूसरे के बिलीफ्स और ओपिनियंस को ही टॉलरेट नहीं कर पा रहे हो। सिर्फ टॉलरेंस की बात नहीं, बियॉन्ड टॉलरेंस। झगड़ा इसलिए होता है, हम धर्म को जोड़ते हैं दाढ़ी से, चोटी से, लुंगी से। ये थोड़ा धर्म होता है, ये धर्म नहीं है। धर्म बोलता है सत्य बोलो, धर्म बोलता है प्रामाणिक रहो, ईमानदार रहो, धर्म बोलता है स्वार्थी मत बने रहो, धर्म बोलता है अनाप शनाप पैसा इकट्ठा मत करो, धर्म बोलता है दूसरों को आदर से देखो। गांधी जी सारा करते थे, और हिंदू धर्म वही बोलता है, इस्लाम वही बोलता है, सिख धर्म वही बोलता है, ईसाई धर्म वही बोलता है। इसीलिए गांधी बोलते हैं मैं हिंदू हूँ, मुसलमान हूँ, ईसाई हूँ, सिख हूँ, बौद्ध हूँ, जैन हूँ, पारसी हूँ। कहते थे भारत को ऐसे बनना चाहिए दुनिया के लिए एक रोशनी हो जाए। लेकिन ये जो भारत हमको मिला हुआ है, ये भारत को भी हम अखंड रख पाएंगे? सोचना है। एक ही धर्म का पाकिस्तान टूट गया, शक्तिशाली सोवियत रशिया टूट गया, एक एक भाषा का एक एक राष्ट्र हो गया। श्रीलंका में 1,00,000 आदमी मारा गया सिर्फ 2 भाषा के कारण। क्या सीखेंगे हम भारत के लोग? सच्चाई यही थी। सवाल सिर्फ अखंड भारत का नहीं था, अखंड मानवता का भी था, और उसकी बुनियाद सिर्फ डायलॉग पर रखी जा सकती थी। शायद इसीलिए गांधी जी ने अहिंसा और सत्याग्रह का रास्ता चुना था, क्योंकि बिना इनके बातचीत पॉसिबल ही नहीं थी। अगर सारी दुनिया के 7 अरब लोगों में ये भावना आ जाए तो दुनिया कितनी सुखी दुनिया हो जाएगी। गाये बन कुंजों की मनहर, गाये बन कुंजों की मनहर, कोई न भेद रहे आपस में, कोई न भेद रहे आपस में, हम सब बहन और भाई, हम सब बहन और भाई। करना है निर्माण हमें नव भारत का, निर्माण हमें नव भारत का निर्माण। शांति निकेतन में उस दिन 2 पौधे लगे थे, एक नॉर्थ ईस्ट की मिट्टी में और दूसरा अमित और सना के दिलों में। इन 6 सालों में बहुत कुछ बदला था, नॉर्थ ईस्ट में, भारत में, इनफैक्ट पूरे विश्व में। लेकिन सबसे बड़ा बदलाव कि जो दरवाजे पहले एक दूसरे के लिए खुल जाते थे, अब बंद हो रहे थे। वापस खुलेंगे या नहीं पता नहीं, बट आई होप।
they understand the story once again. The story that made us more Indian than we were. करवटे बदल रहा है आज सब जहान आज सब जहान करवटे बदल रहा है आज सब जहान रंग बदलते जा रहा है धरती आसमान रंग बदलते जा रहा है धरती आसमान धरती आसमान धरती आसमान नौजवान नौजवान करवटे बदल रहा है आज सब जहां आज सब जहां कदम बढ़ा सके समय के साथ क्यों न छेड़े हम बदलती जिंदगी के तार नौजवान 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 करवटे बदल रहा है आज सब जहां आज सब जहां